गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज हम क्या पढ़ेंगे इंग्लिश में? साउंड ई। क्या पढ़ेंगे? साउंड ई। ये मैंने देखो साउंड ए का क्वेश्चन मैंने दिया था भर के, मैंने कहा ऐसे भर लेना बुक में, ठीक है? भर लिए होंगे ना, और जो बच्चे नहीं भरे तो भर लेना, ठीक है? आज हम पढ़ेंगे साउंड ई। क्या पढ़ेंगे? साउंड ई, ठीक है? साउंड ए पढ़ाई थी और आज साउंड ई पढ़ाएंगे। हाँ, हम पढ़ेंगे साउंड ई। पहले मैं रीडिंग करूंगी, उसके बाद बोर्ड पे लिखूंगी, आप लोग कॉपी में लिखना, ठीक है? इंग्लिश वाली कॉपी में। देखो बच्चे, साउंड ई पहला है, देखो BELL बेल। बेल मीन्स क्या है? देखो घंटी, है ना? FELL हेल मीन्स गिर जाना। हाँ, WELL वेल मीन्स कुआं। जेट मीन्स जो रॉकेट चलता है आसमान पे, है ना? NET नेट मीन्स जाल। PET पेट मीन्स क्या है? पालतू। कुत्ता हम पालते हैं ना, पेट मीन्स पालतू। BED बेड मीन्स पलंग, जहाँ हम सोते हैं। RED रेड मीन्स लाल। FED फेड मीन्स देखो, फेड खाना खिलाते हैं चिड़िया को, चिड़िया का दाना जो होता है तिल का। KEG केज। केज मीन्स क्या है? पिंजरा। LEG लेग मीन्स देखो टांग। PEG बैज मीन्स खिलौना। HEN हैन मीन्स मुर्गी। PEN पेन मीन्स कलम। TEN टेन मीन्स 10, ठीक है? फिर दोबारा देखो, रीडिंग कर रही हूँ। BELL बेल। FELL हेल। WELL वेल। JET जेट। NET नट। PET पेट। BED बेड। RED रेड। FED हेड। KEG केज। LEG लेग। PEG पेग। HEN हैन। PEN पेन। TN टेन, ठीक है? ये जो वर्ड है साउंड का, आप लोग कॉपी में लिखना। अभी मैं देखो मैं बोर्ड पे लिख रही हूँ, आप लोग बोर्ड से देख देख के कॉपी में लिखना। जब बोर्ड अगर नहीं देखोगे, बुक में तो है, आप लोग के पास बुक भी है ना? बुक से उतार लेना कॉपी में, ठीक है? इंग्लिश वाली कॉपी में लिखना। लिखने के साथ साथ याद भी करना। ये नहीं कि सिर्फ लिख दें, याद नहीं करेंगे। हाँ, बैठ के याद भी करना, ठीक है? पहले हम क्या लिखेंगे? हेडिंग लिखेंगे साउंड। क्या लिखेंगे? साउंड ऑफ ई। क्या लिखेंगे? ई, ठीक है? हेडिंग लिखेंगे, आपका डेट भी डालना, ठीक है बच्चे? लिखेंगे BELL बेल। FELL हेल। WELL वेल। JET जेट। NET नेट। PET पेट। BED बेड। RED रेड। FED हेड। उसके बाद दूसरे लाइन में लिखेंगे KEG केज। LEG लेग। PEG पेट। HEN हैंड। PEN पेन। TN टेन, ठीक है बच्चे? ऐसा आप 2 लाइन बना के कॉपी में लिखना, इंग्लिश वाली कॉपी में। साउंड ई क्या है? साउंड ई। 10 बार रीडिंग करना इसको, ठीक है? रीडिंग करने के साथ साथ याद भी करना। हाँ, मैं सुनूंगी, ठीक है बच्चे? हाँ, जैसा मैंने ओरल सुना था, याद है पेपर में कैसे ओरल सुना है ना? सुना था आप लोग? हाँ, इस तरह साउंड ई भी मैं वीडियो बना के मैं सुनूंगी, ठीक है? इस तरह याद भी करना
और कॉपी में, इंग्लिश वाली कॉपी में लिखना। क्या लिखना है? साउंड ई। बोर्ड पर मैंने जैसे 2 लाइन जैसे लिख दिया हूँ, आप लोग ऐसे 2 लाइन लिखना। ठीक है, अगर कोई डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछना, मैं बता दूंगी। ठीक है बच्चे? ओके बच्चे, थैंक यू बच्चे।